हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार बेरा, आप सभी को फैक्ट ऑडिशन में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है 12 इंच सबवूफर डीजे प्रो कंपनी का साउंड टेस्ट। फ्रेंड्स, टोटल ये 30 Hz का जेड का होता है, मतलब बहुत ही लो फ्रिक्वेंसी का है। लो फ्रिक्वेंसी में बास, इसका पहुंच भी ज़्यादा अच्छा है। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। पूरा फुल वीडियो को देखिए, अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ताकि अगले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन जाए और आप हमारा वीडियो को देख सके। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। आज जो सबवूफर है वो डीजे प्रो का है। हम पहले रिव्यू डाले थे, अनबॉक्सिंग डाले थे, आप देखे होंगे। तो उसका साउंड टेस्ट आज हम लेके आए हैं। आज तो देखना कैसे साउंड टेस्ट है। और ये सबवूफर जो है आप पूरी तरीके से देख सकते हो, मैं पूरा घुमा रहा हूँ, देख सकते हैं। ये उसका सिस्टम है और वो जो भी पिन वगैरह है ना, वो कनेक्शन करने के लिए वायर वगैरह, तो देख सकते हैं ये पंचिंग वाला है, मतलब पंच करने से वायर कनेक्शन आप कर सकते हैं। तो मैं आज एम्पलीफायर जो है TDS 7294 में मैं इसका साउंड टेस्ट करूंगा, जो 100 वाट में इसको टेस्ट करूंगा। और इसका 400 RMS वाट है ये स्पीकर का। और वॉइस कॉल 2 इंच का है और सिंगल वॉइस कॉल है। और फ्रीक्वेंसी 25 का है, लो फ्रीक्वेंसी का है, मतलब लो फ्रीक्वेंसी का अच्छा होता है। और 450 Hz का है ये, और 400 RMS और 1500 वाट TMPO का स्पीकर है। तो देखते हैं साउंड टेस्ट कैसा है। अभी हम 100 वाट का जो है वायर लेके आ गए हैं, तो वो एम्पलीफायर का कनेक्शन है, आप देख सकते हैं। मैं अभी कनेक्शन करने के लिए जा रहा हूं। कनेक्शन करके देखते हैं साउंड टेस्ट कैसा है। और आप ईयर कट लगा के थोड़ा डिसाइड कीजिए आपका साउंड टेस्ट कैसा है। ईयर कट लगा के वीडियो को देखिए, रिक्वेस्ट है, नहीं तो आपको साउंड कैसा है और क्वालिटी कैसा है पता नहीं चलेगा। ऑलरेडी हम लोग कनेक्शन हो गया है, देखिए कनेक्शन हो चुका है। अभी हम एक YouTube से अच्छा वाला गाना प्ले कर देते हैं, आपको देख सकते हैं। सॉन्ग ऑलरेडी रखा हुआ है, निकाल के बस प्ले करना है। पहले कम साउंड से आपको दिखाएंगे कैसा है, सुनिए। फुल साउंड में भी नहीं है, सुन सकते हैं। देख सकते हैं कैसा साउंड है। और बास ईयरफोन जरूर यूज कीजिए, आपको पता चलेगा कैसा बास है। हम घुमा के भी इसका बैक साइड का साउंड सुना देते हैं, देख सकते हैं। थोड़ा अलग सा आवाज आ रहा है। देख सकते हैं। अभी ऐसे छोड़ के देखते हैं कैसा होता है। पूरा स्पीकर ही उठ जाता है, देख सकते हैं। बहुत ही पावर ज्यादा, पंची ज्यादा है। और लो बेस के लिए साउंड इतना नहीं आएगा, मगर जो बेस आता है वो उसका पंच जो होता है बहुत पावरफुल पंच है। आज के वीडियो के लिए इतना ही। आप साउंड आपका क्वालिटी कैसा लगा हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। सब्सक्राइब कर दीजिए, हमारा आगे का वीडियो जो नोटिफिकेशन है वो आपको आ सके और हमारा सभी वीडियो आप देख सकें। तो न्यू चैनल है, थोड़ा हमको सपोर्ट कीजिए।